तो राम राम भाइयों, अभी आपके सामने आप लोगों को मिल जाता है बलमार का, आप लोगों को हार्वेस्टर आ जाता है 654 करके आप लोगों को मिल जाता है, यानी कि 754 करके आप लोगों को मिल जाता है। इसका टोटल रिव्यू चैनल पर आ चुका है, आप लोग जाके देख सकते हो। अगर मैं बात करूँ इसके आपको क्या क्या फीचर्स वगैरह मिल जाते हैं, और ये हमारे चैनल पर देखिए पहला ऐसा हार्वेस्टर होने वाला है जिसका वीडियो आप लोगों को मतलब कि मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ इसके अंदर आप लोगों को फीचर्स वगैरह आपको अच्छे खासे मिल जाते हैं, लाइट्स वगैरह भी आपको अच्छे खासे मिल जाती है, इधर मिल जाती है, ऊपर भी एक्स्ट्रा ऊपर भी आप लोगों को मिल जाती है। अगर आप लोगों को इसका टोटल रिव्यू वगैरह देखना चाहिए तो अपने मेरे चैनल पर जाके देखते हो। चैनल की लिंक वगैरह आप लोगों को बायो में मिल जाएगी।